हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ विथ होम्योपैथी। मैं डॉक्टर एस.के. पटेल करेली। आज का टॉपिक है हमारा स्नोरिंग, खर्राटे आना। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं खर्राटे होता क्या है। नींद में सांस के साथ आवाज़ आना और वाइब्रेशन होना, इसे हम खर्राटे कहते हैं। जब आप दिन भर थक के रात को सोने जाते हैं और आप देखते हैं कि आपका पार्टनर खर्राटे ले रहा है, तो आपको ये समझ में नहीं आता है कि आप उसको कैसे जगाएं और आप कैसे सोएं। पूरी रात बर्बाद होती है, परेशान होते हैं। तो इसका आज मैं आसान तरीका बता रहा हूँ। होम्योपैथिक मेडिसिन स्नोर फ्री ड्रॉप न्यू लाइफ का 30-30 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 3 टाइम लें। साथ में वीजल का WL45 ड्रॉप 15-15 बूंद 1 चम्मच गुनगुने पानी में दिन में 3 टाइम लें। साथ में रात में सोते समय आप देसी घी थोड़ा सा गुनगुना करके अपनी नाक में डाला करें, तो इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। और सुबह शाम हल्दी वाला पानी गुनगुना आप पिया करें और सुबह शाम पानी में नमक हल्दी डाल के गरारे किया करें। और जिनको एलर्जी रहती है, सर्दी जुकाम बना रहता है, वो स्टीम लें रेगुलर। और आप डेली एक्सरसाइज करिए, योगा करिए, मेडिटेशन करिए, इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। थैंक यू वेरी मच।